तैयार होकर कहाँ जा रहे हो? अरे आशी, मुझे बार बार यूके जाना होता है। अच्छा, उत्तराखंड ना? अरे यार, ऐसे बेइज्जती ना करो, यूके बोलो, यूके। अरे तुम्हारा यूके उत्तराखंड है तो मैं यूके कैसे बोल दूँ? उत्तराखंड। चलो भाई, मान लो उत्तराखंड, लेकिन मैं तो यूके बोलूंगा। अरे यार, मेरी दिक्कत भी तो तुम सुनो। बोलो। मेरी दिक्कत बताएं क्या है? मुझे बताओ, 3 घंटा यूके से यहाँ आने में लगता है और 3 घंटा मुझे एयरपोर्ट पे वेट करना पड़ता है। तुम यार प्राइवेट जेट खरीदो, तुम तो कॉमेडी विद आशी होती बड़ी यूट्यूबर हो। सही बात बोल रहा हूँ ना फ्रेंड्स? वैसे अगर मैं इतनी बड़ी यूट्यूबर हूँ तो थोड़े से पैसे तुम भी दे दो। पैसे तो नहीं है मेरे पास। तो ठीक है, मैं तुम्हारे लिए एक हेलीकॉप्टर बना देती हूँ। हाँ, बना के ले आओ, मैं तो बहुत खुश हो जाऊंगा। ये लो तुम्हारा हेलीकॉप्टर। अरे आशी, तुम सही टाइम पे आ गई। ये दोनों को लोगों को देखो, मेरे ऊपर चढ़ी हुई है। हटो, अरे हटो ना। अरे तुम लोग को छोड़ो, तो है ही शैतान। तुम ये अपना हेलीकॉप्टर ले लो। और पता है, ये तुमने हेलीकॉप्टर कैसे बनाया? बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं फिर तो करने की कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन इन दोनों लोगों को भी तो हटाओ मेरे ऊपर से। तो फ्रेंड्स, आप और पूछ तो एक टाइम लैप्स वीडियो देखो जैसे मैंने इसको बनाया उसके लिए। ये बहुत मजा आएगा। अरे यूनिकॉर्न गिर गई। अरे तुम भी गिरो ना, गिरो। अरे गिरो मेरे सर से, गिरो। गिरो। गिर गई। बहुत मजा आया। मेरे बाल नोच टूच के ये हाथ कर दी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं भी गिरा देती हूँ इसको। गिर गई।